हेलो दोस्तों, आज मैं आपको जगन्नाथ मंदिर के बारे में बताने जा रही हूँ। आखिर समुद्र की आवाज़ मंदिर परिसर में घुसते ही बंद हो जाती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार नारद जी भगवान जगन्नाथ के दर्शन के लिए पहुंचे, जहां उनका सामना पवन पुत्र हनुमान जी से हुआ था। जब नारद जी से प्रभु मिलने जा रहे थे तो हनुमान जी ने उन्हें रोकते हुए कहा कि प्रभु विश्राम कर रहे हैं, आपको भी इंतजार करना होगा। उन्होंने बाहर से झांका तो देखा कि प्रभु श्री लक्ष्मी जी के साथ उदास बैठे थे। जब नारद जी ने उनसे मिलने गए तो उन्होंने प्रभु से इसका कारण पूछा। तब प्रभु ने कहा, यहाँ समुद्र की आवाज़ हमें विश्राम करने नहीं देती। समुद्र देव ने प्रकट होकर हनुमान जी को बताया कि हे महावीर हनुमान, यहाँ आवाज़ रोकना मेरे बस में नहीं है। जहाँ तक पवन वेग चलेगा यह आवाज़ वहाँ तक जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आवाज़ कम हो तो इसके लिए आपको अपने पिता से पवन देव से विनती करनी होगी। जिसके उपरांत हनुमान जी ने अपने पिता पवन देव को आह्वान किया और उनसे कहा कि आप मंदिर की दिशा में ना बहें। मगर पवन देव ने कहा कि पुत्र, यह संभव नहीं है, परंतु इसका एक उपाय है। तुम मंदिर के आसपास ध्वनि रहित वायु कोशिका या विपरीतन बनवाओ। लोग तब हनुमान जी ने अपनी शक्ति से खुद को दो भागों में विभाजित किया। मंदिर के आसपास चक्कर लगाने लगे। इससे वायु का एक ऐसा चक्र बना कि समुद्र की ध्वनि मंदिर के भीतर ना जाकर मंदिर के आसपास ही घूमने लगी। कहा जाता है कि इसके बाद प्रभु को कभी समुद्र की आवाज से परेशानी नहीं हुआ और मंदिर में श्री जगन्नाथ जी आराम से सोते रहते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल